अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, टुडे वी आर गोइंग टू लर्न शॉर्ट साउंड ऑफ वॉवेल ए इन मियारी तालीम। प्यारे बच्चों, मियारी तालीम में आज हम वॉवेल की शॉर्ट साउंड पढ़ने जा रहे हैं। आज हम AR फैमिली वर्ड्स पढ़ेंगे जिन्हें CVC वर्ड्स भी कहते हैं, यानी कॉन्सोनेंट वॉवेल कॉन्सोनेंट वर्ड्स, और इन्हें 3 लेटर वर्ड्स भी कहते हैं। Are you ready? If you are ready, so repeat after me. A, R, R, A, R, R. B, A, R, bar. B, A, R, bar. K, A, R, car. K, A, R, car. F, A, R, far. F, A, R, far. J, A, R, jar. J, A, R, jar. V, A, R, var. V, A, R, var. T, A, R, tar. T, A, R, tar. तो बच्चों, आज हमने शॉर्ट साउंड ऑफ वॉवेल ए पढ़ा, जिसमें हमने AR फैमिली वर्ड्स पढ़ा। इसके अलावा हमारे चैनल पर AM फैमिली वर्ड्स, AT फैमिली वर्ड्स, AN फैमिली वर्ड्स, AG फैमिली वर्ड्स, AD फैमिली वर्ड्स भी मौजूद है। आप इन वीडियोस को भी देखिए और इन वर्ड्स को अच्छे से लर्न कीजिए। और आपने अगर मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।